चोरी की गाड़ी का पाप डे बनने वाला है। क्या ये वही है? चलो फटाफट एक्शन शुरू करें। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं उसे पास कर दूंगी। लेकिन मेरी एक शर्त है, तुम्हें इस वीडियो को लाइक करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और इसे अपने 5 सच्चे दोस्तों के साथ शेयर करना होगा। जाते जाते कमेंट में जय सरस्वती माता लिखना मत भूलना। आज इस गाड़ी की किस्मत का फैसला होगा। आई ग्लासेस स्पार्कल्स।